गर्मियों की दोपहर थी। किसान अपनी छत पर सोलर पैनल साफ कर रहा था। धूप तेज थी और छत तवे जैसी तप रही थी। तभी बिल्ली उछलती हुई ऊपर आई और पैनल पर चढ़ गई। पैनल इतना गर्म था कि बिल्ली की म्याऊं निकल गई। वो तड़पती हुई भागी और किसान हौंसते हुए नीचे से पानी लेकर आया। उसने प्यार से बिल्ली के पंजे धोए और दोनों छांव में बैठकर आम खाने लगे। शरारत, गर्मी और प्यार सब एक साथ उस पल में था।